بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا اللهم إني أعوذ بك من العجز والكسل والجبن والبخل والهرم وعذاب القبر اللهم آت نفسي تقواها وزكيها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها اللهم إني أعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها سلام عبارت دیکھیں اما ان یکون جمیع التصورات والتصدیقات عبارت حاشی کی کون سی عبارت پہ لگائے ہیں اقول لا یقلو اما ان یکون ان یکون جمیع التصورات والتصدیقات بدیہیا او یکون جمیع نظریا اس کے بعد کسی سے کیا او یکون التصورات والتصدیقات بدیہیا والبعض الاخر نظریا فالاقسام منحصرۃ فیہا ٹھیک یہاں سے مسئلہ کیا بتانا چاہ رہے ہیں بتانا یہ چاہ رہے ہیں کہ بعض لوگوں نے شارع کی جو عبارت انہوں نے ذکر فرمائی ہے اس میں شرح کے اندر وہ کیا لکھا ہے بل الباز من کل منہما یہ جو عبارت ہے بل الباز من کل منہما اس سے یہ سمجھ میں آتا ہے کہ ان دونوں میں سے ہر ایک کا بعض دوسرے کے ساتھ اگر ملائیں گے تو کل صورتیں نکل کے آئیں گے آپ کی نو بعض جیسے مثال کیا ہے تصورات کی تین صورت بن کے آئے گی کہ تمام تصورات کیا ہو جائیں بدی ہو جائیں نظر ہو جائیں یا پھر بعض بدی ہو جائیں بعض نظر ہو جائیں ایسی تصدیقات میں جائیے تمام تصدیقات کیا ہو جائیں گے بدی ہو جائیں تو دو کھانے بنا دیے ہوں آپ لوگوں کو اسی وجہ سے اب جو آپ کو کیا ملائیے اب تصورات کو تصدیقات سے ملا کے دیکھیے فرسٹ کو اٹھائیے آپ کیسے ہوگا پھر تمام تصورات کیا ہوں تمام تصورات بدیہی ہیں تمام تصدیقات بدیہی پھر اس کو اٹھائیے تمام تصورات کیا ہیں اوپر والا ہی بولیے تمام تصورات بدیہی ہیں تمام تصدیقات نظر ارے نظری ایک کو تین سے جوڑو نا بھائی تینوں سے ایک کو تین سے جوڑیں تو کیا ہو جائے گا ایک کو جوڑا تین سے جوڑو آپ تمام تصورات بدیہی ہیں اس کو اٹھاؤ تمام تصدیقات بھی کیا ہو گئے بدیہی ایک قسم نکل کے آ گئی پھر اس کو آپ نے پکڑا کیا تمام بدیہی تمام تصدیقات کیا نظری دو ہو گئے پھر آپ نے اٹھایا اس کو تمام تصدیقات تصورات بدیہی اس کے بعد کیا ہے بعد تصورات نظری بعد تصدیقات کیا بدیہی کتنے ہو گئے کنڈیشن تین بن گئے دو کو بھی ایسے ان سے ملاؤ کتنے ہو جائیں گے چھ ہو جائیں گے نو ہو جائیں گے نا کل شودگی بنیں گی نو بھائی کہاں پہ وہ تصدیقات کر لو اس کو اٹھائیے آپ یہاں سے تمام تصورات بدیہی ہیں ان تینوں سے جوڑو اس کو تمام تصورات بدیہی تمام تصدیقات بدیہی تمام تصورات کیا ہیں بدیہی تمام تصدیقات کیا ہے نظری تمام تصورات کیا ہے بدیہی بعض تصدیقات کیا ہیں نظری بعض کیا ہے کل کتنے نکل کے آ گئے تین نکل کے آ گئے پھر اس سے بھی کتنے نکل کے آئیں گے تین نکل کے آئیں گے اس سے بھی کیا جائیں گے پھر تین ان تینوں کو تصورات کو ان تینوں سے جوڑیے آپ کتنے آئیں گے نو نکل کے آئیں گے صحیح ہے اب معاملہ کیا ہوگا پھر کہ بل الباز من کل من ان میں کا بعض تو بعض کیا ہے تصورات کی تین کنڈیشن نکل کے آ گئی یہ بھی بعض ہے یہ بھی بعض ہے اور یہ بھی بعض ہے بل الباز من کل منہما ان میں سے کا بعض کیا ہے بدی یہ بات نظریہ تو یعنی ان زمام کی صورت میں جب ملا کر کے دیکھیں گے آپ تصورات اور تصدیقات کی دوسری ضم کریں گے تو صورتیں جو نکل کے آتی ہیں وہ نو آتی ہیں کیا آتی ہیں نو آتی ہیں یہ سب سمجھ میں آ رہا ہے اور شارع نے کیا لکھا ہے فل اقسام منحصرۃ نہیں فی ہا کہ اقسام ان میں کیا منحصر ہیں تین میں منحصر کیسے ہیں بات کی بات آ رہی ہے ولما بطل القسمان الاولان تعین القسم الثالث یعنی انہوں نے تین قسموں میں انہوں نے کیا کر دیا ہے منحصر کر دیا ہے تو
दोनों को मिला करके जब देखेंगे ना, एक को दूसरे से मिलाएंगे तो नौ सूरत बनेंगी। जब नौ सूरत बनेंगी तो फिर ये सारे का कहना कि तीन ही सूरत बन रही कैसे सही होगा, इसको इन्होंने बताया कि इंजमाम और एक इनफिराद क्या है, इंजमामी कैफियत में और एक इनफिरादी कैफियत। तो इंजमामी कैफियत में देखेंगे तो नौ आएंगे, जैसे आपको दिखाया आपको इसको इससे मिलाया, जम करना मिलाया। अगर मुनफरिदन देखेंगे इसका इससे कोई ताल्लुक ना हो तो क्या निकल के आएंगे, फिर तीन इसके निकल के आ रहे हो, तीन उसके निकल के आएंगे, बाद निकल के तीन किस में निकल के आ जाएंगे। मिसाल किया कि तमाम तसवरत बदही हैं, ऐसे क्या हो जाएंगे तमाम तस्दीकात इनफराद लें या तो बदही हो सकते हैं। तो इनफिरादन इनफिरादन देखेंगे तो क्या हो जाएंगे, तीन। और क्योंकि जो बदही होने को तसवरात में, याद कीजिएगा बात पीछे पड़ चुके हैं कि तसवरात तस्दीकात क्या हैं, तसवरात सब के सब बदही हैं, तसवरात के सब के सब बदही होने को और तस्दीकात के तमाम के बदही होने के साथ जमा किया था पीछे आया इश्तराकन फिर क्या है इख्तसारन फिलबारा व इश्तराकन मा दलील इस बात उन्होंने की। तो मतलब क्या निकल गया है कि किसी एक में अगर आप क्या करेंगे बदात वगैरह की नफ़ी करेंगे दूसरे में नफ़ी हो जाएगी कि तमाम के तमाम क्या है बदही नहीं है। तो क्योंकि जब मुश्तरक हैं दोनों के दोनों चीज़ें पीछे बात वाज हो चुकी है तकरीबन, तो किसी एक को नफ़ी करना जमा करना या उसकी नफ़ी करना दूसरे की नफ़ी हो जाएगी। तो ये इनफिरादी तौर पर से अगर आप देखेंगे तो तीन ही किस्में निकल के आ जाएंगे, ठीक है। इनफिरादन क्या है तो सवरात की तीन ही है, उसके भी तीन ही है, तो किसी एक की नफ़ी करेंगे तो अब दूसरे की क्या हो जाएगी नफ़ी हो जाएगी, क्योंकि दलील में क्या है मुश्तरक के पीछे भी आया अगर। तो यहाँ से ये दिखाना चाह रहा है कि इंजमामी कैफियत में तो नौ बनेंगे लेकिन इनफिरादी एतवा में जाएंगे कि हर एक को इनफिरादन देखिए आप, कोई एक दूसरे को जहमत कीजिए तो कितने निकल के आएंगे, तो एक के अगर तमाम के बदी होने को अगर आपने पीछे आ गया ना बेटे आपको इल्ला लमा जहिल ना आया, इसलिए बार बार इशारा करूँ पीछे बयान कर चुके हैं ना इश्तराक है ना वो उसके तरफ इशारा करने की, एक के तमाम की बदी होने को अगर आपने रद्द कर दिया तो दूसरे के तमाम की बदी होने भी रद्द हो जाएंगे, एक के तमाम के नजरे होने को अगर आपने क्या कर दिया रद्द कर दिया दूसरे के भी क्या हो जाएंगे हो जाएंगे, क्योंकि सब बराबर के शरीक हैं एक तरीके से। ये चीज़ आपको कब काम आएंगी जब इसमें पढ़ेंगे आप मदारिक तंजीर पढ़ेंगे तो उसमें इस तरह की चीज़ें हैं आई हुई हैं, वो थोड़ा शो करना पड़ेगा। बात फाइनल होगी क्या करना चाहिए, इज्तिमाई कैफियत में अगर आप समझेंगे तो नौ तो बनेंगी, इंजमामी कैफियत में इनफराद में कितनी बनेंगी तीन बनेंगी। तो मुसन्निफ ने दो को बातिल कर दिया, एक खुद ब खुद साबित हो जाएगा। तो किसी का ये कहना कि ये अकसाम जो है मुनहसर तीन ही में जैसा कि शारह ने लिखा है फल अकसम मुनहसरतफ़ीहा वरमा बतलान तयनस्मानस, ये कहना दुरुस्त नहीं होगा जबकि कितनी सूरत बनती है नौ बनती है। कहते हैं कि नहीं नौ उस वक्त बनती है जब एक को दूसरे से जम करेंगे, अगर इनफरादन देखेंगे तो तीन ही सूरत बन के आती है, तीन वही तीन सूरत जो तसवरात में है वही तीन सूरत में तस्दीकात में कोई अलग से सूरत है बन के नज़र नहीं आती, इसको ये भी यहाँ पर इन्होंने ही बताया, ठीक है। चलो देखो तो पहले वो बात समझाएंगे उसके बाद फ़न दफ़ा आ से अल्लामा सादुद्दीन तस्तानी रहमतुल्लाह अलैह ये इनका पीछा छोड़ते नहीं, जगह जगह उनको ले आते हैं, समझ गए बताओ। देखो ये कहना चाह रहे तो यहाँ पे जो है ना उन सूरतों को बयान करना मकसूद है जो तसव्वुर और तस्दीक में हर एक को दायर होते हैं, एहतमाली सूरत बयान करना मकसूद ही नहीं, हुसूल साबिता सूरत साबिता कहिए जो मुतहक्क़क़ है उन्हीं सूरत को बयान करना है, जो शरह के अंदर इस तरह की बात भी इन्होंने जिक्र कर दी है। इसको उन्होंने लिखा है यानी करके बयान करना चाह रहे हैं यानी अन्य तसव्वुरात इमा यकून कुल्लुहा बदीहियन और कुल्लुहा नज़रियन, इस सब बार पढ़ चुके हैं मैं तर्जमे खर्च नहीं कर लूँ, यानी मतलब ये है कि तसव्वुरात या तो कुल के कुल बदी होंगे या कुल के कुल नज़री होंगे, तो दो कंडीशन निकल के आ रहे हैं, या ये क्या है कि बास क्या होंगे बदरी बाज़ उनमें से क्या होंगे नज़री होंगे, बाज़ दूसरे क्या होंगे बदी होंगे। वलम्मा बतलल किस्मान अव्वलान, तो पहले ही दो किस्में यानी तमाम का नज़री होना तमाम का बदही होना जब बातिल हो गया तो किस्में सालिस क्या हो गया मुतय्यन हो गया। वकदालिका हालत तस्दीक़ात, ऐसे क्या है तस्दीक के भी हालत है ला यखलु अन हाज़िहिल अक़साम सलास, जो कि इन तीन इसमें से क्या है वो खाली नहीं है, सही है भाई। तो किस्म की जमा क्या आती है अक़साम आती है, तो किस्म क्या है वो मुज़क्कर है ना, तो अदद क्या लिखा आना चाहिए था मुअन्नस, तो यहाँ पे सलास लिखा है सलासा बना लो उसको मिन हाज़िहिल अक़साम सलासा, सही है। फन दफा
रिजालुन सलासतुन थोड़ी बनेंगे, रिजालुन सलासतुन। चलो फन दफा मा युकाल, जो ये कहा जाता है कि अकसाम कितने हैं, नौ हैं, ये कैसे हासिल होते हैं, जैसा कि शार लिखा मैंने सतुर में ला सलासतुन का मकाल शार मैंने सतुर में लिखा होगा, हासिलतुन मिन दरबी अकसाम तसव्वुरात फी अकसाम तस्दीकात, की तसव्वुरात की अकसाम को तस्दीकात के अकसाम में ज़रब देने से क्या हो जाता है, वो हासिल हो जाते हैं। उनको बताया कि ऊपर का जवाब इन्होंने दे दिया कि मसला ऐसा क्या है, पे इनफिरादी तौर पर से देखना है इसको, इंजमामी कैफियत में नहीं देखेंगे, एक को दूसरे के साथ मिलाएंगे, तमाम तसव्वुरात बदीही, तमाम तस्दीकात बदीही, एक किस्म बन गई, ऐसे तमाम तसव्वुरात बदीही, तमाम क्या तस्दीकात नज़री, आसाना निकलना तो आप उस तरह से बता दिया। तो ये एक को दूसरे के साथ जम करके इज्तिमाई कैफियत में देखेंगे तो नौ बन के निकल के आ रहा है, लेकिन इनफिरादन आपको देखना है। और शारे ने जो बयान किया है वो इनफिरादी तौर पर ही बयान किया है, मुतरिस क्या समझ रहा है उसको, इंजमामी कैफियत में सोच रहा है। समझने की वजह क्या है भाई, बरिल बाज़ु मिन कुल्लि मिनहुमा और इस तरह की जो इबारत आई उससे ये समझ में आता है कि एक दूसरे को मिला करके देखेंगे तो सूरतें जो बन के आती हैं वो निकाल के दिखाना है, हालांकि ये मकसद नहीं है। बात ख़त्म हो गई यहाँ तक के वलम्मा कानत से क्या बताना चाह रहे हैं, इसको बहुत गौर से सुनिएगा। और इससे पहले मैंने आपको एक चीज़ भेजी है आपके दरमियान तकाबुल के बारे में, बिदायतुल हिकमत की एक स्क्रीनशॉट आपके इसमें भेजा हूँ, देख लिए थे आप लोग उसको, इसलिए रात में मैंने भेज दिया था उसको। इसमें करना क्या, बड़े तवज्जो के साथ कुछ बातें फटाफट लिख लीजिए आप लोग, ये ले लिख लो फटाफट, तकाबुल की और उसकी किस्में जो हैं उसमें लिखी हुई हैं, तकाबुल की किससे कहते हैं तकाबुल, जल्दी लिख रहा बड़ा टाइम नहीं, और क्योंकि इम्तिहान भी करीब है, बहुत ज़्यादा कुछ तफसीलात की तरफ जाना मेरे लिए उस वक्त मुश्किल है। दो तारीख हो गया भाई, कब इम्तिहान है, 23 तारीख को ना, 23। चलो तकाबुल की चंद अकसाम आपको दिख रही होंगी, उनको देख लीजिएगा, साथ साथ में जो तकाबुल आदम व मलका लिखा होगा, ठीक है, तकाबुल आदम व मलका। तकाबुल किसे कहते हैं, उन दो चीज़ों की नस्बत को कहते हैं कि एक महल में एक जहत से बयक वक्त दोनों का वजूद महाल, इसको तकाबुल कहते हैं। सवाद व बयाज में तकाबुल की नस्बत है, क्योंकि एक महल में एक वक्त में एक जहत से ये मुमकिन नहीं है। तनाकुस की सूरत आप लोग पढ़ चुके हो, ये कितना मैं दे दिया हूँ उसमें मोबाइल के अंदर, देख लीजिए जरा आप लोग, जो बताना चाह रहे हैं उसके एक्स्ट्रा चीज़ें बताना चाह रहा हूँ, क्या बताना चाह रहा हूँ उसको लिखिए बराबर। तकाबुल आदम व मलका किसे कहते हैं, ये मेन चीज़ है। उस तकाबुल को कहते हैं कि मुतकाबिलैन में से एक वजूदी हो और दूसरा आदमी हो। तकाबुल ईजाब व सलब हो, तकाबुल आदम व मलका में थोड़ा सा फ़र्क है, तकाबुल ईजाब व सलब में जो आदमी होता है वजूदी के साथ आदमी का महल मुतसिम होना मुहाल होता है, यानी तकाबुल आदम व मलका एक वजूदी हो। तकाबुल की तारीफ मैंने बयान की थी, वो छोड़िए नीचे वाले लिखिए आदम व मलका वाली। उस तकाबुल को कहते हैं कि मुतकाबिलैन में से एक वजूदी हो दूसरा आदमी, लिख लीजिए जल्दी करना, और आदमी के साथ नहीं, और वजूदी के साथ आदमी का महल मुत्तसिब हो सकता हो। बिदायतुल हिकमत सफ़ा नंबर 8 खोल के देख लेना आप लोग। तकाबुल आदम व मलका, उस तकाबुल को कहते हैं कि मुतकाबिलैन में से एक वजूदी हो दूसरा आदमी, और वजूदी के साथ आदमी का महल मुत्तसिब हो सकता हो। यहाँ तक रुक जा रहा हूँ, आगे कुछ बात आई हुई उसको मैं छोड़ रहा हूँ। जैसे मिसाल ले लें आप, इल्म व जहल ले लिए, ठीक है, बसर व आमा इल्म व जहल, बसर व आमा, क्यों क्या है इनमें जो वजूदी को कहते हैं मलका और आदमी को आदमी मलका कहते हैं, नाम लिख ले आप, वजूदी का नाम क्या होता है मलका, और आदमी को आदम मलका, तो क्या नाम बढ़ गया इसका, तकाबुल आदम मलका, मलका व आदम मलका, ठीक है।
समझ गए भाई ये बात याद। इसको अब यहाँ मामला क्या इसको लेकिन अब यहाँ जो है ना बेटा ये बदही और नजरी, बदही और नजरी ये दोनों की दोनों जो है ना ये मुतकाबिलेन में से हैं, ठीक है भाई। इनके दरमियान जो तकाबुल पाई जाती है वो तकाबुल क्या है, आदमो मलका है। क्या है तकाबुल है? बदाहत नजरी के दरमियान, किसके दरमियान? बदाहत नजरी के दरमियान। एक मिनट थोड़ा सा इसको मैं मिटाता हूँ और कुछ चीज़ें आपको दलीली करने की कोशिश करता हूँ। तो इसमें इबारत क्या आगे वाली, मलका में क्या होता है, एक का किज्ब, लिखो एक का किज्ब दूसरे के सिद्क को लाजिम नहीं करता है। आप लोग मसला पढ़े नहीं उन्होंने बेटे, मुझे कह जगह दिक्कत होती है मुझको, ये सब बात पढ़े नहीं, सब किताब में आ रही है। खुद भी मैं ऐसे ही हुआ था, इल्लत तामा तकद्दुम इल्ली तो शरफी, समझ में आया? यानी एक को अगर आप रफा कर रहे हैं, किस्ब कर रहे हैं, तो उसके किस्ब करने से दूसरे का सिद्क लाजिम नहीं आता उसमें, तो मुमकिन है कि दूसरा भी क्या हो जाए, काजिब हो जाए, दूसरा भी क्या हो जाए, काजिब हो जाए। और तकाबुल ईजाब व सल्ब में क्या होता है कि एक अगर है तो दूसरा नहीं, दूसरा है तो पहला नहीं, एक है तो दूसरा नहीं। जैसे मिसाल क्या है, जैद के बारे में बताया जाएगा, जैद क्या है, या तो आलिम होगा या गैर आलिम, ये नहीं हो सकता है कि दोनों गायब हो जाएं, ठीक है भाई। तो आलिम हो गैर आलिम जो बता रहे हो इसके दरमियान क्या है, वो ईजाब वसल वाली बात है। आलिम या ला आलिम ले लो, दोनों ले लो, ये क्या है ईजाब सल्ब, तकाबुल ईजाब सल्ब की मिसाल है। तो एक का सिद्क यानी इसको सादिक कर रहे हैं कि जैद क्या आलिम है, तो दूसरा क्या हो जाएगा, किस हो जाएगा। अगर दूसरे को अगर आप की क्या कर रहे हैं, शादी कर रहे हैं, तो पहले का किस भी होगा, ये इसके अंदर किस मौजूद होता है, तकाबुल ईजाब, ठीक है भाई। अब यहाँ से ध्यान क्या चाह रहे हैं, गौर कीजिएगा आप लोग पहले पढ़ चुके थे नकीस के बयान में, आम खास मतलब बहुत सारी बात है, आप यहाँ गौर करें, बदही है, बदही का मुकाबिल कौन है, नजरी है ना भाई। पीछे आप लोगों ने पढ़ा था कि नजरी का जो मुकाबिल होता है वो कौन होता है, ज़रूरी होता है। ज़रूरी के दो माने बयान किए गए थे, एक माना वो जो क्या है बदही का मुतरादिफ है, तो उस माने के अतबार से ज़रूरी क्या होगा, नजरी का क्या होगा, मुकाबिल होगा ना भाई। ये बात थोड़ी अहम चलेगी इसलिए टाइम है भाई, चलो। अब मामला क्या है, यहाँ से ये दिखाना चाह रहे हैं आपको, ये बात समझ गया ना, भले ये बात दिमाग रखिए, तकाबुल आदम वाला काम है, एक का किस्म दूसरे के। आप यहाँ पे मुमकिन है कि आपको मैंने बताया था मादूला के अतबार से, मादूला बड़ा मादूला, मादूलतुल मौजू मादूलतुल महकूम, हमने कह दिया कि जैद क्या है, जैद ला कातिब है, ठीक है ना भाई, ये ना ला कातिब जो दिख रहा है क्या है, मादूलतुल, समझ में आया ना, मादूलतुल मामूली से इस्तेमाल हो रहा आपके मंतिक के इसमें। अब ये यहाँ पर बताइए क्या है, सिद्क है ना, ये किस बे, ये तो है अगर चे नफी उसके अंदर, लेकिन है क्या, ये सिद्क है, ठीक है ना भाई। अच्छा अब उसमें ले लीजिए आप क्या है कि जैद ला कातिब है, एक ला नफी वाला है, दूसरा ला क्या है, मादूला वाला, एक ला कौन सा है, नफी, मैं बराबर लिख रहा हूँ, ठीक है, एक ला जो इसमें है ला और एक है दूसरा ला, ये मादूला है लिख दिया उसमें, मादूला जलेली कर रहा हूँ, ठीक है। जैद नहीं दिख रहा क्या, दिख रहा ना, जैद क्या है, ला कातिब है, तो कहाँ चला गया, ये जो आप पढ़ चुके हैं कातिब, ला कातिब और ला क्या है, ला कातिब, इनके दरमियान जो आप नस्बत निकालेंगे, तकाबुल निकालेंगे, कौन से तकाबुल किस में निकलेगी,
क्यों इजावत से निकल गई? ये चलो इतनी बस, ये आगे बता रहा हूँ आपको। एक चीज़ और है, एक है मौजूद फिल खारिज, लिख लो इसको, मौजूद फिल खारिज। दूसरा आता है मादूम फिल खारिज। ये बात हो गई, दो दो चीज़ें, मौजूद फिल खारिज और मादूम फिल खारिज। ये जो है ना मादूम फिल खारिज, यानी खारिज वाकई में नफ्स लम्हे में, खारिज में किसी चीज़ का अगर वजूद ना हो तो इनके दरमियान इरतफाए नकीज़ें जायज़ है। इरतफाए क्या? इरतफाए नकीज़ें क्या भाई? क्या है इरतफाए नकीज़ें? जायज़ है। इतनी सी बात है, तमीदी बात ऐसे कर रहा हूँ, आप लोगों को दिमाग थोड़ा सा रखिएगा। सही है जी। तो ये बदीही और नजरी की जो है ना, ये है असल। क्या है भैया? असल। इनके दरमियान कौन सी नस्बत पाई जा रही थी वो बता था आपको, तकाबुल के तबा से। तकाबुल इजाब नहीं, इजाब असल में होता है जहाँ हर बसल में मौजूद हो। दिख रहा होगा आपको हर बसल ला है या आलिम वगैरह, वो नहीं कह रहा हूँ। तकाबुल कैश के अंदर है, अदम व मलका बताया ना भैया, अदम व मलका। ठीक है ना भाई, बस समझने की कोशिश करना। ठीक है ना भाई, अब यहाँ क्या दिखाएंगे आपको इसमें? इसमें ये दिखाना चाह रहे हैं कि आप एक और एतराज़ की तरफ ले जाना चाह रहे हैं आपको, कि ठीक है तमाम तसव्वुरात और तस्दीकात के हैं, छोड़ देते फटाफट गौर करो, सुन में आ रहा है? नहीं। तमाम के तमाम तसव्वुरात के हैं, तस्दीकात की जो आपने तकसीम बयान की वो तीन बयान की है, इसकी मुराद जो है शारे की मुराद क्या है, वो तीन में वो बटे हुए हैं। ठीक है ना भाई, कह रहे हैं कि तीन में नहीं बटे हुए, एक अकली एहतमाल भी आप और निकाल सकते हैं। क्या निकाल सकते हैं आप? मसला मैंने क्या बताया आपको, एक है मौजूद फिल खारिज, दूसरा क्या मौजूद फिल मादूम फिल खारिज। ठीक है ना भाई, खारिज में जो मौजूद होता है इनका क्या है, ना तो इज्तिमा हो सकता है इज्तिमा नकीज़ैन और ना ही इर्तिफा नकीज़, इसमें हो नहीं सकता। क्यों? जो खारिज में जो मौजूद है। अब एक क्या है, एक कोई चीज़ ऐसी इसका खारिज में वजूद ही ना हो। तो आप ये बताना चाह रहे हैं कि जो तीन सूरत हमने बताई हैं कि तमाम तस्वरा तस्दीकात क्या हो, नजरी हों, या तमाम के तमाम तस्वरा तस्दीकात बदी हों, बाज बदी हों, बाज नजरी हों, कह रहे एक चौथी सूरत हम लोग दिखाते हैं आपको। वो चौथी सूरत क्या है? ना तो क्या हो बदी हो और ना ही नजरी हो। कहेंगे ये तो क्या हो गया फिर, क्या हो गया भाई? इतफाए नकीजे का दो नगज क्या हो गए, उठ गए। ना तो कोई बदही है और ना ही कोई नजरी है। बस समझ में आ रही है आपको? हाँ। अब यहाँ मसला क्या आ गया, ये जो मैंने बताया था ना कि आदम तकाबुल आदम मलगम होता क्या, एक का किस्ब दूसरे के सिदकों को लाजिम नहीं आता है। अगर हमने ये कह दिया कि तमाम के तमाम तस्वुरात क्या हैं, बदही नहीं है, क्या हमने क्या बदही नहीं है, यही ना भाई? ये सिद क्या किस्ब है, इसके किस्ब की बुनियाद पर उसके बाद क्या आएगा, नजरी है ना। तो ये नहीं आएगा कि तमाम के तमाम तस्वुरात बदही नहीं है तो तमाम के तमाम तस्वुरात और तस्दीकात क्या हो जाए, नजरी हो जाए। क्योंकि तकाबुल आदम वल कमा मैंने क्या कहा, उसमें क्या होता है, एक का किस्ब दूसरे के सिदकों को लाजिम नहीं करता। बस समझ पा रहे हो कहना क्या चाहिए, किस तरीके से आप वही यहाँ पर दिखाना चाहेंगे। तो एक को हम जब हमने किस्ब कर दिया तो मुमकिन है कि दूसरा भी क्या हो जाए, किस भी हो जाए। तो जो हम दिखाना चाहते हैं कि एक सूरत और निकल गया है तस्वुर तस्दीकात की, जो ना तो बदी है और ना ही नजरी है। बदी ही नहीं है, ये भी हो सकता है। इसलिए ये जो बताया ना आपको तकाबुल आदम मलका के दरबार से, यहाँ से मैं लिखा भी होगा आपको एहसास ना हो, तीन से चार घंटे गए मेरे कल, दिमाग मेरा कल खराब हो गया था। चलो ठीक है भाई, समझ गया ना फटाफट। देखो उसको इन्होंने कहा है वलम्मा काना से, एक जवाब सवाल मुकद्दर का जवाब है, हाशिए में लिखा भी होगा कि आपने क्या बताया कि इतनी सूरतें हैं मुमकिन है कि, तो इरतफा नकीज़ैन तो लाजिम आएगा। मैंने क्या बताया, इरतफा नकीज़ैन वहाँ मुआले जब क्या हो गए, चीज़ क्या हो खारिज में मौजूद हो। अगर खारिज में मौजूद नहीं है, एक एतमाल एतबार से बताना चाह रहे हैं, तो अकली एतबार से इस तरह की सूरतें बन सकती हैं। इसका जवाब ये क्या देंगे, तो ये जवाब यही देंगे कि तस्वुर तस्दीकात जो हैं ये उमूर मौजूदा हैं, मादूमा नहीं है। यानी मौजूदी चीज़ है, यानी मौजूद फिल खारिज है,
मौजूद फिल खारिज है तो वहाँ पे आप इतफाए नकीजैन दिखा करके एक चौथी सूरत आप दिखा नहीं सकते, ठीक है ना भाई, दिमाग में लगा लीजिए थोड़ा सा। इसको लिखा है इन्होंने, वलम मकानती तसवरात व तस्दीकात उमूरन मौजूदतन लम यत्तजी अन युकाल, जब तसवरात व तस्दीकात उमूर मौजूदा हैं, वो लिखा उमूर मौजूदा मादूमा यही है, ला असअलुकुम अलैहि अजरा इन अजरी इल्ला अला रब्बिल आलमीन। चले, लम यत्तजी अन युकाल, ये नहीं कहा जा सकता है क्या जायजा जायज है, क्या जायज है ये कहना जायज़ नहीं हो सकता, ये मुत्तजी नहीं हो सकता है, क्या नहीं हो सकता, ला अल्लाह यकून शैक मिन तसव्वुरात व तस्दीकात बदीहियन वला नज़रियन, कि तसव्वुरात तस्दीकात में से क्या होते हैं, ना तो बदीही और ना ही नजरी होती है, तो क्या हो जाएगा फिर इत्तेफाक़ नक़ीज़ैन हो जाएगा। अब आगे मसला आया है, फ़इन्नन नज़रिया बिमाना ला बदीही से क्या बताना चाह रहे हैं, क्योंकि नज़री किस माने में आता है, हो ला बदीही के माने में आता है। इससे हाशिया नंबर 7 में एक नफीस गुफ्तगू उन्होंने पेश की है, यानी अन्न तकाबुला बैन अलबदाहा व नज़रिया तकाबुल आदमी वल मलाका, लिखा है कि बदाहत व नज़री के दरमियान क्या है, तकाबुल आदम व मलाका है। समझने गौर करें, ये इनको नकीस बनाने से पहले पहले बदही है और नज़री है, ठीक है, बदही और नज़री ये अल्फाज लिख ले, बदही नज़री के दरमियान क्या कौन सी नस्बत है, तकाबुल आदम व मलाका, एक वजूद ही होगा दूसरा आदम ही होगा, फिर क्या बताया दूसरा के तकाबुल आदम व मलका के दरमियान क्या, एक का किस्ब दूसरे के सिद्कों को साबित नहीं कर सकता है, तो बदही है, बदही का किस्ब क्या होगा, नकीस क्या होगी, ला बदही। हमने क्या साबित किया कि तमाम के तमाम तसव्वुरात क्या है, बदही नहीं है, तो ये एक के किस्ब की बुनियाद पर दूसरे का सिद्क लाजिम नहीं आएगा, दूसरे का सिद्क क्या है कि नजरी हो जाए, आगे क्या लगेगा, वला नजरी या नबी क्या नजरी नहीं होंगे, क्यों। अब यहाँ पे नजरी किस माने में इस्तेमाल हुआ है, तो पीछे आप पढ़ चुके हो लापदही के माने में, सही है ना भाई, नजरी किसे कहते हैं, जो लापदही हो, घुमा के थोड़ा बोल दिया, अरे भाई पीछे है ना, इस तरह से कहाँ है वो, 17 नंबर पे आइए, 17 नंबर पे इमा बदही लिखा है, 17 नंबर इसमें आइए सबबे वबल्लदी ला यतवक्कफ हुसूलु अला नजरी व कसमी, लिखा है अलबदही बिहाज़ल माना मुरादिफुन लिज़रूरी, ठीक है, तो बदही किसका मुकाबला है, नजरी का मुकाबला है, तो नजरी को हम क्या बोलेंगे दूसरे लफ्जों में, लाबदी बोलेंगे, तो ये ला की वजह से घूम जाता है बंदा फिर, चलो सही है ना भाई। चलो उसके बाद क्या लिखा है, जायजा, ये भी जायज है कि तसव्वुरात तस्दीकात में से क्या हो जाए, कुछ बदही भी ना हो और भी क्या हो जाएगा, और ला ला बदही हो, क्यों, ऊपर आया ना कि नजरी किस मान में आया, नहीं नहीं ये बताइए कि नजरी का माना क्या है, लाबदी है ना, हाँ चलो उसके दवा से हो सकता हो, वही बताया था कि मादूलतुल महमूल की देखो, और मादूलतुल महजूक भी देख लिया करो, वही इसको जिक्र किया, तो जो एक चीज़ है बदही भी नहीं और क्या है, तो नजरी ना होने को उन्होंने क्या बताया, ला लाबदी, सुनो गौर करो, नजरी का माना क्या होता है, नजरी का माना लाबदी, इस नजरी होने की नफी करेंगे तो क्या बोलेंगे, ला लाबदी। ये इस तरह की बात शायद तहजीब में आप लोग पढ़े होंगे शायद, या फिर लॉकडाउन में रहेंगे तो दिक्कत होगी, उसको मुझे बहुत देखना पड़ा, नहीं नहीं वो उसमें दूसरी बात, वो तो पढ़े हो गए जगह, दूसरी बात और उसमें जहाँ क्या है, दो कुल्ली उनके नकीजों के दरमियान कौन सी नस्बत पाई जाएगी, अलग अलग तफसील आते हैं, तो इतना तो समझ में आया ना आपको कि नजरी का मतलब क्या हो गया, लाबदी। अब उस लाबदी की जब नफी करेंगे तो क्या कहेंगे, एक ला वाला हो गया वो मादूला वाला, दूसरा क्या आ गया, दूसरा वाला नफी वाला, चले समझ गए ना, आ गया, जैसे कज़ैदीन, जैसे जैद मादूम है, खारिज में क्या मौजूद नहीं है, तो अक्ल की तरफ से बोल सकते हैं क्या, बेन लैसा कातिब, कि वो कातिब भी नहीं है और भी क्या है, ला ला कातिब है, दोनों सही है, सही है ना भाई, क्योंकि आप कातिब नहीं है और ऐसे क्या है, ला ला कातिब है, ये इस तरह से आप अर्ज कर रहा हूँ, उनको समझ गए थोड़ा सा, यानी ला कातिब की क्या है, एक तरीके से वो मादूल है कि जैद क्या है, ला कातिब है, इसी ला कातिब की अब क्या कहिए, आप नफी कर दिए, ला ला कातिब नहीं, समझ आ रहे बात को, तो क्या हो जाएंगे, इत्तेफाए नकीजैन, तो जैसे जैद मादूम के बारे में इत्तेफाए नकीजैन आप कर सकते हैं, ऐसे यहाँ भी क्या है, तसव्वुरात तस्दीकात
जो क्या मादूम अगर हो खारिज में, वहाँ भी आप क्या कर सकते हैं, इनकी बदाहत की भी नफ़ी कर दो और नजरियत की भी नफ़ी आप कर दो। समझ गए आप इसको, फ़ौर समझ में आ गया ना भाई। चले अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी बिइज़्ज़िही व जलालिही ततीमु सालिहात। हाँ जैद क्या है, कातिब नहीं है, जैद क्या है, ला कातिब है ना, इसी ला कातिब की अगर आप नकीज निकालेंगे क्या जाएगा, ला ला कातिब। उसकी तवज्जो देखिए आप, माने नहीं दूसरी चीज ना हो तो फिर माने करना नहीं उसको। ऐसा जैद क्या है, लैसा गैर है, लैसा गैर का मतलब क्या, हर बंदा हमें सारे लैसा गैर है, यानी जो उसकी ज़ात है वो गैर के अलावा है, तो माना नहीं किया था समझाने के लिए। ये तो समझ लो आप, जैद ला कातिब है, इस ला कातिब की नफी करने के लिए एक ला और बढ़ा दो नकीज में, ला ला कातिब। जैसे क्या नजरी का माना क्या होता है, लाबदी, अब उस नजरी की हम नफी करेंगे क्या करेंगे, तो लाबदी का माना नजरी हुआ, उस लाबदी को करने के लिए आप क्या कर रहे हैं, ला लाबदी कर रहे हैं। ये ला ला करके अपने ही ला ला हो जाते हैं फिर, सही है भाई, समझ गए ना फौरन। चले अल्हम्दुलिल्लाह अल्लज़ी बिइज़्ज़िही व जलालिही ततीमु सालिहात। बाद में पढ़ा उमूरन मौजूदन, मतलब ये है कि खारिज में मौजूद हो। हाँ लिखा ऊपर, देखो चलिए बात खत्म हो गया ना फौरन। इससे पहले आपने एक जगह पढ़ा था कि तस्वुर और तस्दीकात में से हर एक की दो दो मिसालें दे दी उन्होंने बदही और नज़ीर होने की, ठीक है ना भाई, ये बात है कि ना। लेकिन इन्होंने जो एक बात दलील पेश की थी, किस बात की, लेअन्ना मन आलिमा, इससे पहले वाली इबारत में आप देखोगे आप लेसरकुल, इससे पहले वाले कालाकुल में लेसरकुल मिनकुल मिन बदहिया है, इसके तहत यहाँ पे मसला या मुसला वाली इबारत आई हुई है शरह के अंदर कहीं ना कहीं। हाँ सफा नंबर 17 में इसके नीचे मुसला लिकुल वाहिद मिन अल बदही व नज़री बितसव्वुर लिखा है उस करे। लेकिन साथ साथ में क्या है, उसमें ये नहीं बताया था कि तस्दीकात के इक्तिसाब या फिर क्या तस्वुरात का इक्तिसाब वो करते हैं, इनकी दलील क्या है, नहीं बताया उन्होंने। बस मारी, यानी अगर आप क्या करते हैं तस्वुरात को हासिल करते हैं तो वहाँ तो दलील नहीं बयान की थी, लेकिन यहाँ पर आप उठा के देखिए किताब के अंदर लिखा क्या है, लेअन्ना मन आलिमा लिखा है, लेअन्ना मन आलिमा से जो इन्होंने जो दलील दी है, किस बात की दलील दी है, ये बात इसकी दी है कि क्या है तस्दीक के इक्तिसाब की दी है। समझ में आया, आप लोग पढ़ के नहीं आते तो इसलिए मैं गुस्सा करता हूँ। क्या लिखा है देखो, लेअन्ना मन आलिमा कहाँ हंसे लगाया, बोले क्या हुआ कह रहा है, पढ़ गया है, क्या कहना चाह रहे उसको, सफा नंबर 32 में देखो शिफ़ा किताब के अतबार से, भैया तस्वुरात तस्दीकात दोनों हैं, तो तस्वुरात के इक्तिसाब पर कोई दलील उन्होंने दी है कि उसके अंदर नहीं दिए, लेअन्ना मन आलिमा 6 की दलील है, वो तस्दीकात के इक्तिसाब की दलील है कि ये दलील इन्होंने दी है। तब सवाल ये पैदा होता है कि इन्होंने एक ही की दलील क्यों दी, बात तो दो की है, तस्वुरात को हासिल करने की भी बात की गई और तस्दीकात की भी हासिल करने की बात की गई है, लेकिन इन्होंने दलील क्या दी है, नहीं मुशारा करना है इसमें, पढ़ के नहीं आया, पढ़ा रहा है क्या है भाई अभी, बल्कि क्या है तस्दीकात के इक्तिसाब की दलील दी है, तस्दीकात को हासिल करेंगे तो उसके पीछे क्या क्या चीज़ें, वो दलील दी उन्होंने, एक की दलील उन्होंने क्या कर दी, छोड़ दी है। तो ये इन्होंने दलील क्यों छोड़ी है, एक सवाल पैदा होता है। इस हाशिए में वही बात बताना चाहते हैं भैया, इससे पहले आप पढ़े होंगे तस्वुरात तस्दीकात की बदी भी होते हैं नजरी भी होता है, इसी तक क्या तस्दीकात भी बदी होते हैं नजरी होते हैं, हर एक की मिसाल बनाएंगे तो चार मिसालें बनेंगी ऊपर मुसला या मसला लिकुल वाहिद में पीछे बढ़ चुके हो, लेकिन तस्वुरात के हुसूल पर हासिल करने की कोई दलील इन्होंने नहीं दी, और तस्दीकात के हुसूल पर क्या इन्होंने दलील पेश की ना, लेअन्ना मन आलिमा, आपको पहले से पता है कि तस्दीकात में क्या होता है, हुज्जत के बयान में ये तो होता है रास्ते नहीं है या इख्तरानी वगैरह है, लुजूम होता है, पहले ही बताया हूँ मुकदम और तालिक के दरमियान, ये सब बातें कहाँ पाई जाती हैं, तस्दीकात में पाई जाती हैं। तो लेअन्ना मन आलिमा से जो इन्होंने बात दलील दी है वो तस्दीकात के हासिल करने की दलील दी है, ना कि तस्वुरात के हुसूल की दलील दी उन्होंने। बात समझ में आ रही, ऐसा क्यों उन्होंने किया, तो उसको यहाँ से बयान किया है कि बाज़ हज़रात ने तो ये माना है, बाज़ हज़रात क्या बल्कि वक्त का इमाम इमाम फखरुद्दीन राजी, इन्होंने क्या किया है, इन्होंने माना कि तमाम तस्वुरात बदही हैं, बदही हैं, जो आप उसमें क्या दलील देना, इसका हुसूल क्या है, नज़र व फ़िक्र पर पड़ता ही नहीं, जब बदही है तो उसको दलील की तो मोहताज ही नहीं है, इसलिए क्या है शारे ने तस्दीकात की इन्होंने दलील दी है बस, और भी कुछ उसकी वजह निकल गया है, उसको उन्होंने जिक्र किया, और रद्द दलील अलक्तिसाब तस्दीकात लिअन्ना मन आलिमा लुजूमा अमरिन लिआखरा से, ये उसी बात की तरफ इशारा है
कि तस्दीकात के इक्तिसाब और हुसूल पर दलील तो है लेकिन तसव्वुरात पर नहीं है, ऐसा क्यों है, इसको जिक्र किया इन्होंने। फ़इन्नहु अमरु मुहक्कक़ुन, क्योंकि तस्दीकात का इक्तिसाब, इन तस्दीकात को हासिल किया जाता है, तवज्जो करें, यह अमर मुतहक्क़क़ है, लेकिन क्या तसव्वुरात को भी हासिल करते हैं, तो अमर मुतहक्क़क़ नहीं है। बस लोगों ने कहा कि सब के सब बदही हैं, बदही हैं तो क्या हासिल करेगा कोई, क्या बोलेगा, दुनिया क्या है, दुनिया मौजूद है, हर को पता है, मैंने मैं हासिल करना दुनिया कहाँ मौजूद है, तो कहाँ किसको हासिल होगा भैया। चलो लाइम मगल या दिन आई युशक्का फी या आई यशक्का फी, तो किसी के लिए मुनासिब नहीं लगता है तो इस मुहक्क़क़ कमरे में क्या करे, शक करे, क्योंकि कौन से मुहक्क़क़ कमरा है कि तस्दीकात का इक्तिसाब है, बेखिलाफ़ी तसव्वुरात, बेखिलाफ़ तसव्वुरात के, फ़इन्ना इक्तिसाबहा ला यख़लु अन वुस्मति शुबहा, क्योंकि इसका इक्तिसाब जो है शुबहा से क्या है, खाली नहीं है। कैफा, कैफा मतलब कैसे ये तसव्वुरात का इक्तिसाब जो है वो शुबहा से खाली हो, जबकि एक इमाम ने क्या इरशाद फरमाया, देखो जरा सा उसको दलील दे रहे हैं, सनद वक़द ज़हबल इमाम इला अन्न तसव्वुरात कुल्लहा बदीहिया, जबकि इमाम इस बात की तरफ गए हैं कि तमाम तसव्वुरात क्या हैं, बदीही हैं, ला यजरी फीहा इक्तिसाब, इसमें इक्तिसाब क्या जारी ही नहीं होता, जब इक्तिसाब जारी ही ना हो तो इक्तिसाब पर दलील देना तो उसकी बात की फरा है एक तरीके से, भाई एक चीज़ पर दलील ये क्या उसके वजूद की फरा है, जब पहले वो चीज़ मौजूद हो तब ना हम दलील लेंगे, होने ना कुछ मामला थे मतलब पहले माना तो क्या चीज़ कुछ है दुनिया में, तो क्या है बताने के लिए, समझाने के लिए, क्या कलम का कोई वजूद ही नहीं है, ना वजूद ना आदम समझ में नहीं आया, तो उस पर क्या दलील लोगे दबाव, है तो दलील दो, होने में दलील ले ना होने में दलील ले, कुछ तो समझ में आएगा। तो वही तमाम तस्वुरात बदी नहीं, तो ऐसे तो है एक नहीं है, मतलब बदही तो है ये तो एक तबाह समझने का कौल भी है, इनका एक खास इनका कौल है, सबका कौल नहीं है, बास क्या बदही बात तो नजरी है, लेकिन क्या है वो अमरे मुहक्कक़ नहीं है ना, इबारत पर गौर कीजिए क्या लिखा है, अमरे मुहक्कक़ इबारत क्या है, इन अमरुम मुहक्कक़ुन, ये अमरे मुहक्कक़ है, और अमरे क्या है मुशक कौन है, शक किया इसमें मुशक कह रहा हूँ, अमरुन युशक को भी वो अलग कौन है, इक्तिसाब तसव्वुरात के, तसव्वुरात को हासिल किया जाता है कि नहीं जाता है, ये कोई तहकीकी अमर नहीं है, तो ऊपर जो बात कही गई है वो भी तहकीकी बात नहीं, यहाँ भी बात भी कही जा रही है ये भी क्या है तहकीकी बात नहीं, ठीक है भाई। चलो वफ़ी तमसील, और मिसाल में, मिसाल में क्या है इन्होंने, यानी फ़िक्र की मिसाल जो उन्होंने दी है, क्या दी है वो, उस मिसाल में इन्होंने तस्वीर की मिसाल पेश की और तस्दीक की मिसाल पेश की, कैसे पेश किया ज़रा देखो आप किताब के अंदर क्या लिखा है, कमा इधा हावलना तहसीला मारिफत इंसान फ़कत आरफना हैवान, लिखा वन नातिक रतबना हा बेन कदमना हैवान, लिखा भाई इससे पहले फिक्र की तारीफ देख लो, फिक्र की तारीफ किसे कहते हैं, उस पर लिखा हुआ फिक्र हुआ तरतीब उम्र मालूम, तो क्या है जो मिसाल उन्होंने दी है, तस्वीर की मिसाल दी और तस्दीक की भी मिसाल दी, दोनों को समझा, उसके यहाँ जिक्र किया है, तमसील में मैंने मिसाल देने में फिक्र की, क्या दी उन्होंने, तस्वीर की मिसाल दी और तस्दीक की मिसाल दी, क्यों, तवजीहन मामले की वजाहत करने के लिए, तो दलील जो बयान पेश की उन्होंने क्या बयान की है, तस्दीक की दलील दी, तस्वीर की दलील नहीं दी, तो चाहिए था इनको कि मिसाल भी किसकी दी आप, तस्दीक की दी, बता क्या नहीं मिसाल इसलिए पेश कर दी कि बात इस तरह की नज़र आती है, तो मिसाल तो कोई भी मिल सकती है, लेकिन यह कि हकीकी माने में तस्वुरात का इक्तिसाब होता है या अमर मुतहक्क़क़ है, इसकी कोई दलील नहीं मिलती, तो दलील ना मिलने से ये लाजिम नहीं आता है कि उसकी मिसाल भी ना मिले आपको, ठीक है, ये इशारा करने के लिए कर दिया, इसको बयान कर दिया, बात ख़त्म है, थोड़ा दिल्ली में चलो भाई ख़त्म भी जल्दी करना इसको। कौल हुआ बेहद युतलक़ अलैहा इस्मुल वाहिद, इस्मुल वाहिद ये बदर की भी इजाफी, आपको पता है कि मज़ाफ मज़ाफिले के दरमियान या तो इजाफत लफ्ज़िया, इजाफत मिनिया है, या इजाफत लामिया है, या इजाफत फिर ज़रफ़िया है, इसके बारे में तहकीक की बात जाननी अगर आपको है, क्योंकि हमारे पास वक्त है नहीं, सब सिंपल बात आपको ऐसे करना चाहता हूँ, आपके पास हमारे पास सस्त शत आ चुके हैं, ज़रा देखो पूछ लेना, अगर पढ़ाएंगे तो मैं छोड़ रहा हूँ, तुम्हारा क्या छोड़ दो बेटे छोड़ दो, चलो देखो क्या लिखा है, आप शर तहजीब के अंदर पढ़ना चाहते हो वहाँ पढ़ लेना, साफिया के अंदर भी इस तरह की गुफ्तगू की गई, बल्कि साफिया ही की बात को जहाँ तक मैं समझ पाया हूँ, जो मेरी एक तहकीक की बात नज़र आती है वो यही है कि मकतबुल मदीना से जो किताब छपी है ना शर तहजीब, उसके अंदर
मिन अकायद इस्लाम, शरह तहजीब के अंदर मुकदमे के अंदर मिन अकायद इस्लाम इबारत है, उस इबारत की तरह दिखाया कहाँ इसमें इजाफत कौन सी है, मिन अकायद इस्लाम, अकायद मुजाफ़ है, इस्लाम मुजाफिल है। तो मुजाफ मुजाफिल के दरमियान बहुत नफीस गुफ्तगू उन्होंने की, वो गुफ्तगू सब के सब ज़्यादा मैं समझ पाया हूँ साफिया की गुफ्तगू है, या पता ही इन्होंने कहाँ से लिया है, लेकिन साफिया में मैंने वैसी हो बहु सारी गुफ्तगू दी, साफिया जो काफिया की शरह है। उसमें इन्होंने लिखा है कि इजाफत मिनिया कहाँ करेंगे, इजाफत लामिया कहाँ करेंगे और इजाफत मुजिया कहाँ करेंगे। पढ़ा होगा आपने कि मुजाफिल, अगर मुजाफ के लिए क्या हो जिन्स से हो तो क्या होगा, इजाफत मिनिया, अगर ज़र्फ़ से हो तो ज़र्फ़ बने तो ज़र्फ़िया, इन दोनों के अलावा हो तो लामिया। ये एक शॉर्ट वाली गुफ्तगू है, लेकिन मंतकी अंदाज में अगर आपको देखना है तो साफिया देख लीजिए, या साफिया नहीं देख पाओगे तो उसी से माखूज है शरह तहज़ीब के अंदर मिन अकायदिल इस्लाम के तहत, अगर देखना चाहोगे तो आज ही देख लेना। यहाँ ये बताना चाहते हैं क्या मैटर है, तो इजाफत ये जर्द व कदीफा पढ़े हो, जर्द व कदीफा इजाफत बयान के तौर पर से काफ़ी काफ़ी भूल गए बैठे आप लोग, हाँ उसमें इतराज़ है ना सुन दो, काफ़ी मैं पढ़ चुका होता ये सब बात होती है ना, भूलते क्यों आप लोग। अब उसकी पूरी वजह तो नहीं कर सकता मैं इशार, क्यों है काफ़िया मैं पढ़ाया हूँ मैं भी। चलो देखो लिखा अल इस्मुल लदी हुवल वाहिद, मतलब क्या होता है इसमें जो मुजाफिल जो होता है ना वो मुजाफ की वजाहत कर रहा होता है, बयान कर रहा होता है, इजाफत बयान है, बयान के लफ्ज़ से भी आपको समझ में आ रहा है। तो जर्द व कदीफतिन में उसमें सवाल ये हुआ है कि इजाफतुस सिफत इलल मौसूफ़ या इजाफतुल मौसूफ़ इलल सिफत, यानी क्या मौसूफ़ सिफत में बदलकी पर इजाफे जारी नहीं होती है, जारी करेंगे तो वहाँ पर इजाफे अलग माने होंगे, अलग तफसीलात हैं उसके अंदर, ठीक है। पीछे आए मजरूर के बयान देख लीजिए इसमें है, मजरूरात के बारे में आएगा मुजाफिले के बयान, तो जर्द व कदीफा की तफसीलात उसके अंदर मौजूद हैं। लिखा गया नहीं वो इस मौजूद का क्या वाहिद है, तो इजाफत यहाँ पर क्या इजाफत बयानिया है, तो इजाफत पर क्या आएगा यानी इस्मुल वाहिद, इस्मु मिनल वाहिद के माने में आ जाएगा। चलो अब इजाफत बयानिया कैसे है ये थोड़ा सा मसला आपको देखना पड़ेगा। हाशिम में भी लिखा है इजाफत लफ्ज़ इस्म इलल वाहिद बयानिया तो अलामा हुआ शाय फ़ी इजाफत इस्म व लफ्ज़ इलामा बादिहा वहादा मुताबिक इबारत रतई नाल इबारत अशेख, उसके बाद क्या लिखा है फिर इशारात व शारे फिर शरह मताल, ये खुद शारे जो आप इनकी शरह पर हाशिया पढ़ रहे हैं आप लोग। आगे एक हाशिया उन्होंने लगाया है तरतीब की तारीफ, इन्होंने क्या बात पेश की थी तरतीब के अंदर में तरतीब फिल लुगा क्या कहते हैं इस्तेलाम कैसे कहते हैं जालुल अशियाइल मुतअद्दिदा है ना। आप यहाँ पर याद रखिएगा, आप लोग बाद में क्या करोगे कभी किताब वताब लिखने की जरूरत पड़ेगी, तो तरतीब तालीफ और तरकीब तीन चीज़ों के दरमियान ये फ़र्क दिखाना चाहते हैं इस हाशे का, ये असल मकसद है। हाशिया नंबर पाँच में भी लिखा है मकसद हो मिनादल कौल बयानुल फ़र्क बैन तालीफ़ी व तरतीबी व तरकीब, लिखा है देखो फटाफट जली ले देखिए फटाफट लिखा है क्या भाई, यानी इनमें से बाज अच्छा एक बात और इसमें लिखा है कि हादा कौलू की बात देखिए अकुल हादा दाखिल फी मफहूम तरतीब, ये जो है मफहूम की तरतीब में ये बात दाखिल है इस्तिलाहन, ने इस्तिलाहन मफहूम की जो तरतीब की जो तारीफ बयान की गई है इस्तिलाहन तरतीब के मफहूम में ये बात दाखिल है, कौन सी बात दाखिल है भाई जो ऊपर वाले ने बात कही गई है। आगे भाई क्या है वो मुनासिबुल लिल माना लुगवी, और लुगवी माने की क्या है मुनासिब, आपको मैंने पहले बता चुका हूँ इस्तिलाही तारीफ और लुगवी तारीफ के दरमियान आम खास मुतलक की नस्बत होती है, तो जाहिर सी बात है हर इस्तिलाही तारीफ क्या होगी लुगवी तारीफ पर तकरीबन मुश्तमिल ही होती किसी न किसी जैसे से। बात ख़त्म हो गई भाई, तरतीब के माने लुगवी क्या है और इस तरह लुगवी माने नीचे लिखा है वज़ऊ कुल्ल शयइन फ़ी मरतबती, जहाँ शरह में पढ़ चुके हैं आप हज़रात। अब तालिफ़ के बारे में फ़र्क बन गया, तालिफ़ कहते हैं जाउल अशाइल मुतअद्दिदा बिहैसु युतलक़ु अलैहा इस्मुल वाहिद वलम युतबर फ़ी मफ़हूमिही अन्निस्बतु बितक़द्दुम व तअख़्खुर, तालिफ़ कहते हैं कि मुतअद्दिद चीज़ों को इस तौर पर कर देना कि उस पर एक चीज़ का नाम एक नाम इसमें वाहिद एक नाम उस पर इतलाक हो जाए, एक नाम का उस पर इतलाक किया जा सके, लेकिन इसके मफहूम में तकद्दुम व तअख़्खुर का कोई एतबार नहीं किया जाता है। फ़र्क ख़त्म हो गया समझ में आ गया। उसके बाद देखो तरतीब तरकीब, यही वो तरकीब है जो आप लोग इम्तिहान में परेशान कर देती है, जिसकी आप लोग को तरकीब में तकरीब करनी पड़ेगी लग रहा है वह तरकीब व युरादिफ तालिफ, तरकीब क्या है तालिफ का मुरादिफ, जो तालिफ में है वही तरकीब में, बात ख़त्म हो गई। चलो सात नंबर में कुछ बात और लिखी हुई लेकिन थोड़ा सा गुलज करना की ज़रूरत, मुलखस क्या लिखा है कुछ कुछ हाशिए आप लोग पढ़ के आया कि जाना समय है तो वहाँ पूछ लेना,
ये और आसान हो जाएगा, हर एक हाशिए पढ़ते रहेंगे तो मेरे मसाइल हो जाएंगे। चले उसके बाद क्या आया भैया, लितादी इला मजहूलिन लिखा हुआ ना तारीफ के अंदर, फिक्रे में है ना, फिक्रे में तारीफ की में, फिक्रे की तारीफ में क्या है, हाशिए में कहाँ लिखा है, जरा देखो इन्नमा तबर अल जहला फी तारीफ कहाँ है, अरे है कहने के, देखो जल्दी निकालो, हाँ है देखो, वइन्नमा तबर अल जहला फिल मतलूब है तो काला लितादी इला मजहूल। अब इसके बारे में हाशिए बयान करना, देखो फटाफट। अब यहाँ पे वही सवाल आ रहा जो आपसे मुआ हुसैन साहब ने पूछा था, अगर वो सुन रहे होंगे तो सुन लें। सवाल क्या था ना कि क्या जो मतलूब हो मिनकुलिल वजू क्या हो, पता हो या पता ना हो, देखो क्या लिखा है इसमें। तो वक्त से पहले ही सवाल कर दिया जाता और झबा जाता है, वही नमा तबर जहल फिल मतलूब क्या है, वही नमा तबीर जहल फिल मतलूब, मतलूब में क्या है, जहल का एतबार किया जाता है या एतबारा मजूद पढ़ेंगे तो एतबार किया। आगे लिखा है मबादिल मतलूब, मबादी किसे कहते हैं, ये मौकूफ़ आ रही है कि जिस पर मतलूब क्या हो, मौकूफ़ हो। तो मतलूब के जो मबादी हो लाबुद्दान तकून मालूमन, यह होना मालूम होना जरूरी है, मालूम मतलब हासिलत ये हासिल हो, क्यों हासिल हो भैया, लिए होता है सबरत तरतीब ही है ताकि उन मालूम में क्या कर सकें आप, तरतीब दे सकें आप। फलीदाल के कहा इसी बुनियाद पर क्या कहा, तरतीब उमूरी मालूम कहा, क्यों कि मालूम चीज़ को तरतीब देंगे तब ना मुझे हासिल होगी। हाँ तो मबादी का मालूम होना तो क्या है 100% ज़रूरी है। चलो वामल मतलूब रहा मतलूब, यही बताया तो आपने जवाब, मिन मजिन क्या होनी चाहिए मालूम, मिन मजिन क्या है मशहूल, पहले काला कुल पढ़ चुके हो आप, मतलूब अगर मिन कुल मशहूल क्या हो जाए, मालूम ही ना हो तो क्या हो जाएगा, नफ्स मशहूल मुतलक की तरफ मुतवज्जो होना लाजिम आया, कार्य होता नहीं है तो काम ख़त्म हो गया भैया, क्या सिखाना इसको। वामल मतलूब रहा मतलूब फैमून मालूमन वासिल तफसीरी है, जो माँ कबल मातूब की तफसीर कर रहा है, लेकिन रही बात मतलूब की तो ज़रूरी है कि वो मालूम ना हो और उस वजह से मालूम और हासिल ना हो जिस वजह से नज़रफ़िक्र के जरिए से उसकी तहसील क्या है मतलूब है। नज़र से मरा वही नज़रफ़िक्र तरतीब, फिक्र फिक्र की और नज़र दोनों की चीज़ है भाई, फिक्र की तारीफ जो की गई ना वह नज़र की भी वही तारीफ है। चलो समझ में आ गया ना भाई, वाह वसलिया वही वजबाइन मालूम वजीन आखिर, अगर जो मतलूब के लिए ज़रूरी है कि क्या हो जाए मिन वजीन वो मालूम हो, क्यों हत्ता यमकिन तलब, ताकि क्या हो जाए उसका तलब करना इख्तियार के जरिए से, बिल इख्तियार क्या हो मुमकिन हो, वरना मिन कुल वजीह अगर मालूम ही ना हो तो क्या हो जाएगा फिर तलब मजहूल मुतलक लाजिम आएगा। बात खत्म हो गई, एक और बोलो फटाफट, कौलु अमल मजहूल तसव्वुरी फक्त साहब मिनत में मिना उमूर तसव्वुरिया, ये कहीं बार आई हुई है, किधर है तो देखिए क्यों नहीं आते हो, उसी में तो है अमल मजहूल तसव्वुरी लिखा है फक्त साहब मिना उमूर तसव्वुरिया, वो तो मुझे ही मालूम है आगे कहीं ना कहीं होगा, बोला आगे है किधर है वो बताओ, राजस्थान में बहुत चालू है। चलो तो कह रहे अकूल क्या कहना चाहते, देखो यानी मेरी मुराद क्या है, तवज्जो करें भाई, ये बात वही पेश करने जा रहे हैं जो बात अभी आपने इससे पहले पढ़ ली थी कुछ देर पहले, तवज्जो करें ये क्या है, तवज्जो करें ये शारे पर इतने से चोट है, मैं अभी आपको अर्ज किया था सवान 19 में आइए, 19 में क्या लिखा है, कुल तो हादल बुरहान मकबून आलम तिनाइल इकतसाबी तसवुरात, मैंने तस्दीका लिखा है वो बिलाख से भी लिखा है, फ़ैन तम्मल कलाम फ़ैन तम्मा तम्मल कलाम व इल्ला फला, तम्मल कलाम से क्या मुराद नहीं मुराद वो सब बयान कर चुका हूँ, रिकॉर्डिंग मौजूद है। अरे ये तो है इसमें हादल बुला रहे हैं यहाँ पे, ये वाले ये है यहाँ पे, यहाँ जो आप समझे हो उसी से मिलती जुलती बात यहाँ पे यहाँ से करने जा रहा है, देखो क्या कहने के, देखो आप इनका मौकफ ये है क्या बताना चाह रहे हैं, तसव्वुरात का तस्दीकात से तस्दीकात का तसव्वुरात से हासिल करने के ऊपर तहकीक हुई बात दलील अब तक मौजूद ही नहीं हुई, यहाँ ये बयान करना चाह रहा है। देखो यानी तसव्वुर का एक अन्य तरीका इक्तिसाबी तसव्वुरी मिनत तसव्वुरात, कि तसव्वुर के इक्तिसाब का तरीका किससे है भैया, तसव्वुरात से है, और इसी तरह क्या है तस्दीक के इक्तिसाब का तरीका किससे है, तस्दीकात से है, ये मालूमात दोनों ये दोनों चीज़ें क्या है भैया मालूम है हमको। अम्मा तरीकुल इक्तिसाबी तसव्वुरी मिनत तस्दीकात व बिलअक्स फमिम्मा लम यतहक्कक वुजूदुहु, राय मसला के तस्दीक का तसव्वुर से या तसव्वुर का तस्दीक से इक्तिसाब, तो ये उन मामलात में से है कि जिसके वजूद के बारे में कोई तहकीक नहीं है, लम यतहक्कक वुजूदुहु इसका वजूद क्या मुतहक्कक नहीं है, वइन लम यकुम बुरहानुन अयज़न अला इम्तिनाई, अगरचे इसके इम्तिना पर भी कोई दलील
नहीं है। अब यहाँ पे क्या हो गया, इधर आज सफान 19 पे क्या लिखा है, हादल बुरहान महकूब आलम तिनाल इक्तिसाब तसव्वुरात, मैंने तस्दीका है, चोट मारा कि नहीं मारा इन्होंने, कि इन्होंने जो दलील दी है शारे ने वो किस को मान के दलील दी है कि तसव्वुरात को तस्दीकात से तस्दीकात को तसव्वुरात से हुसूल क्या है मुमकिन नहीं है। उसको बताया कि ये बात तो मुतहक्किक ही नहीं, मुतहक्किक बात नहीं है तो एक गैर मुतहक्किक बात पर दलील की बिना रख करके अपने पीछे दलील दी वो ठीक नहीं है। इसलिए यहाँ पे कहा था फ़ैन तम्मा तम्मल कलाम व इल्ला फला, अब यहाँ से उसकी तरफ इशारा भी हो गया, ठीक है भाई। मतलब बहुत सारी तरीके कार बात है इस तरीके से आला के जरिए से। तो मुसन्निफ ने एक मोहसिन है उसी में जो आप जहाँ आप पढ़े सफा नंबर 19 के अंदर ये बताया था कि उसको यूं भी बयान किया जा सकता है, वो अपना एक क्यों बताया था कि मेरा जन्म बहुत कभी है, मैं बताऊँ आपको ऐसे करना। बात खत्म हो गई, जो चीज़ के बारे में पता ही नहीं कि ऐसा होगा ऐसा नहीं होगा, उसके होने ना होने के बारे में भी क्या मसला है। अब उसके ना होने पर किसी चीज़ की बुनियाद नहीं रखी जाती, नहीं रखी जा सकती, ऐसे ही होने पर भी नहीं रखी जा सकती, ये मसला है, पीछे आ चुका है। चलो बस करें, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोहम्मद।